मैं रावलपिंडी से आया हूँ। मैंने ट्रीटमेंट करवाई है। 10 साल से मेरी मोहरों की तकलीफ़ थी। डॉक्टर साहब ने मुझे मुख्तलिफ़ जगह पे मैं गया हूँ तो उन्होंने मुझे ऑपरेशन का कहा है, जबकि मुझे ऑपरेशन मैं कराना नहीं चाह रहा था। तो यहाँ डॉक्टर साहब के पास मैं अहमद शहजाद साहब के पास आया हूँ। यहाँ पे CPTC जो है ना, इनका क्लिनिक है, यहाँ पे मैंने ट्रीटमेंट करवाया तो काफ़ी मैं अपने आप को बेहतर समझ रहा हूँ और अच्छी जो है ना, मैं काफ़ी रिलैक्स हो गया हूँ। अल्लाह करे मुझे अल्लाह की ज़ात सेहत दे और डॉक्टर साहब को अच्छी लंबी ज़िंदगी दे और बेहतरीन इनका ट्रीटमेंट है। बहुत मैं खुश हुआ हूँ इनसे, काफ़ी मुझे रिलैक्स मिला है अपनी इनकी ट्रीटमेंट से।